Good morning, everyone. Respected Principal Sir, Dr. Krishnakant Gupta, our resource person of the day, Mr. Sukrut Bhushan, faculty members, and dear students. I, Tripti Mangla, Assistant Professor, Department of Management, welcome you all to this career counseling session on awareness on vacancies in government sector, banking, insurance, railway, law, defense, and SSC. Being organized by the Center for Career Counseling, Agarwal College, Ballabgarh, with a very inspiring theme that is, opportunities don't happen, you create them. Mr. Sukrut Bhushan is a mechanical engineer by qualification, but an extremely passionate educator. His aim is to revolutionize the youth to take up more government jobs and bring about a fresh change in functioning of future India. There was a time when every job seeker in India wanted to work for a MNC, but now the times have changed. Though the private sector has grown multifold in the last few decades, the craze for government jobs in India has also increased. Working in the public sector and for the government is an opportunity that has been explored and valued by numerous people. While for some, it is the lure of job security, for others, it is the reputation attached with the job role that acts as a motivating factor. The government sector has a lot of scope for people who look for stability in a job. Sector offers multifaceted of profiles person to choose from based on their field of interest and qualification. In this series, I would like to call Dr. Shilpa Goyal, convener of this session, to address the participants. Over to you, ma'am. Yeah, thank you. Good morning, respected principal sir, Sukrut, the speaker for the day, who is conducting the stage, all faculty members and their students. We in CEL are trying to give our students a platform that we keep organizing such kinds of events so that students get an insight into what all efforts we are putting in and the knowledge they need to opt for various courses and how to go ahead with various kinds of jobs. This is what we have. As for this seminar, for this one will be elaborating on all types of government jobs available, how to prepare for them, how to go ahead with them, how many seats are available, and what are the various criteria for various kinds of jobs. So I very heartily welcome Sukrut to please address our students on this very, very important topic and which will help them a lot in securing government jobs. Many students aspire for these, but due to lack of knowledge, due to lack of data they are having, they are not able to prepare properly for these jobs. So I sincerely hope that this seminar will go a long way to equip them with the various kind of things they need to prepare for government jobs. And at this time, I must take this as an opportunity to thank my principal sir, who kindly gave his consent to organize this program and showed his full support. Sukrut, may I please invite you to deliver your address. Absolutely, Dr. Shilpa Goyal, ma'am. That was a wonderful introduction. I hope I deserve each and every single word that you just spoke for me. And to principal sir, thank you so much. We are absolutely obliged and thankful to the entire management, the team who takes so much of efforts to make sure that students benefit and make their career. So thank you, sir. Thank you, Shilpa ma'am. And thank you to the entire team. So I am starting the session and here we go. All right. Let's start the session. Okay. All right. Let me just... All right. Students, just a small request. ठीक है? मैं दो तीन चीजें आपको बताने वाला हूँ. Is it okay if I talk in English and Hindi? Are you fine if I talk in any language? मुझे yes or no unmute करके बोलो. I don't want anyone to speak on chat box. ठीक है, चैट में डालो, कोई दिक्कत नहीं है. But communicative रहो.
ठीक है, बोलोगे तो मिलेगा सब कुछ. इफ यू कीप साइलेंस नथिंग इज गोना कम इन लाइफ. ऑल राइट स्टूडेंट्स, सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, एम आई विजिबल टू यू, एम आई ऑडिबल टू यू, बोथ थिंग्स आर डन. एम आई विजिबल ऑडिबल, यू कैन पुट इट इन द चैट बॉक्स. ओके, राधिका हैज सेड यस, आदित्य सेड यस, फैंटास्टिक. बस राधिका और आदित्य को ही सुनाई दे रहे हैं. पिंकी, सोनिया, ग्रेट, अमन, मेघा, कम ऑन, आई वॉन्ट यू टू बी एक्टिव. नेहा, सचिन, सुपर्ब, ऑल राइट. योगेश, ग्रेट. कृषि, लक्ष्य, पुष्कर, शीतल, दीपांशु, राहुल, अमेजिंग. ऑल राइट स्टूडेंट, सो आई एम विजिबल, आई एम ऑडिबल टू एवरी वन ऑफ यू. नाउ आई एम शेयरिंग माई स्क्रीन. ऑल राइट, I want every one of you to let me know whether my screen is visible or not. Okay, is my screen visible, everyone? Clear? I am drawing something on my screen. Is this visible? Unless and until you don't say me yes, I will not start the session. ठीक है? It is visible, right? Okay, I can see a positive response from every one of you. English, Hindi, दोनों language चलेगा, right? Great, great, great. All right, super, super. All right, super. Priyanka, do we have you in this session? Priyanka Sharma or Shazia ma'am? One second. All right, Priyanka, do we have you in this session? No problem at all. I think she will join in sometime. No problem. Okay. So students, सेशन स्टार्ट करते हैं. मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज का इस्तेमाल करूंगा. इफ यू आर नॉट कंफर्टेबल इन इन हिंदी, डू लेट मी नो. ठीक है, ओके. नाउ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है स्टूडेंट्स, एक बात जरा ध्यान देना. इफ पॉसिबल डू नॉट होल्ड योर फोन वर्टिकली. डू नॉट होल्ड योर फोन वर्टिकली. प्लीज होल्ड योर फोन इन लैंडस्केप मोड लाइक दिस. So that everything is visible. ठीक है, my entire screen should be visible to you. If this is not visible in landscape mode, you will not understand anything. Okay? अगर headphones हैं, please headphones लगा लीजिए. Headphones से आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी. All right? But I would suggest you do keep your phone in landscape mode. Auto rotate करो, the way we watch YouTube channel and the way we watch movies or we play games. ठीक है? If you have a pen and paper handy, student, मैं request करता हूँ सब लोग pen and paper handy रखिए and try to write anything that you feel is important. अगर लिखना बहुत, सर बहुत, सर कितना लिखूँ हम, सर लाइफ टाइम में लिख ही रहे हैं. ठीक है, तो डोंट वरी, प्लीज टेक अ स्क्रीन शॉट ऑफ एनी थिंग दैट यू फील इज इम्पॉर्टेंट. जो भी आपको ठीक लगे, जो भी आपको लगे कि नहीं सर ये इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट लो ऑन द स्पॉट. अनम्यूट करो, मुझे रोको, मैं 5 सेकेंड रुकूंगा. बट आई वॉन्ट यू टू बी एब्सोल्युटली अटेंटिव. ठीक है, आधे घंटे का ही सेशन है, ज्यादा टाइम नहीं है. आई एम नॉट गोइंग टू लेक्चर यू, डोंट वरी. हाफ एन आवर ऑफ सेशन एंड इट विल बेनिफिट यू. इट मे इफ यू टेक द राइट डिसीजन. ठीक है, सो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं. ऑल राइट, एंड स्टार्ट करने से पहले मैंने आपको सारे दो तीन इंस्ट्रक्शन दे दिए. यू पीपल आर स्मार्ट इनफ टू अंडरस्टैंड सर क्या करना है क्या नहीं करना है. ठीक है, नाउ जस्ट वांटेड टू अंडरस्टैंड कपल ऑफ थिंग्स. आप लोगों का ग्रेजुएशन करंटली इज वर्किंग, सो कैन यू जस्ट क्विकली टेल मी कि विच ईयर आर यू इनटू. सो फॉर एग्जांपल आप अगर टी वाई बी कॉम में हो तो जरा प्लीज ये लास्ट क्वेश्चन है, टी वाई बी कॉम डाल देना. एस वाई बैफ में हो, एफ वाई बैफ डाल दो. ठीक है, इफ यू आर फर्स्ट ईयर स्टूडेंट, प्लूट फर्स्ट ईयर एंड योर स्पेशलाइजेशन. इफ यू आर परसुइंग मास्टर्स, प्लीज डू दैट सो दैट आई कैन अलाइन दिस एंटायर सेमिनार फॉर यू. आई एम गिविंग यू 5 सेकेंड्स, चैट बॉक्स में डालिएगा. ठीक है, टेक 5 सेकेंड्स, आई वॉन्ट एन आंसर इन द चैट बॉक्स. आई वॉन्ट टू अंडरस्टैंड योर क्वालिफिकेशन, करंट क्वालिफिकेशन. ओके, एफ आई बी कॉम मेघा, एम ए राखी इज एम ए फर्स्ट ईयर सुपर्ब, ज्योति थर्ड ईयर बी ए, सोनिया एफ आई बी बी ए, मोनिका फर्स्ट ईयर बी कॉम. कम ऑन, फास्ट फास्ट फास्ट.
ओके, बीबीए बैचलर ऑफ बिजनेस एप्लीकेशन, सुपर. सो हमारे पास एमए, व्हाट इज मास्टर्स ऑफ आर्ट्स इन व्हाट स्पेशलाइजेशन? भावना, शीतल, मुझे सबके स्पेशलाइजेशन चाहिए. ठीक है, बी वोकेशनल, सो वी हैव बीकॉम, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, मैं कुछ मिस करूंगा तो बता देना. वी हैव बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, सुपर, क्या बात है. ओके, देन वी हैव बी वोकेशनल, ओके, बी वोकेशनल, देन बैचलर, ओके, एम ए इकोनॉमिक्स, सुपर, ऑल राइट, अमेजिंग स्टूडेंट्स, कीप ऑन putting in the chat box. MA economics, all right. We have MSc, okay, bachelor of computer application, BCA, amazing. Okay, MA hai. My god, we have a mix pack of so many people. I am so happy to see this. Sheetal ma'am, absolutely great crowd we have today. MA hindi, wow, this is incredible, superb. MA Hindi, any qualification मैंने miss किया है बता देना मुझे अभी का अभी, within 5 seconds. Bachelor of Computer Application, BCA मैंने डाल दिया है. BBA, गुंजन आपका qualification क्या है? BBA CAM or I didn't understand. Bachelor of Vocational Software Development, Pushpendra Chaturvedi, superb. क्या बात है, ऑल राइट, अमेजिंग क्राउड, अमेजिंग क्राउड, वी हैव अ फैंटास्टिक क्राउड राइट नाउ. शिल्पा मैम, दीप्ति मैम, आई एम एब्सोल्युटली हैप्पी टू सी अ वंडरफुल क्राउड राइट नाउ. इट इज, आई मीन देयर इज क्राउड फ्रॉम ऑल द कोर्सेज वी आर ऑफरिंग. Absolutely, मैंने कहीं नहीं देखा इतना इतना डायनामिक क्राउड, मैंने आज तक नहीं देखा. आई हैव टेकन 178 मैंने कॉलेजेस में सेमिनार लिए हैं, मुझे नॉट मोर देन 4 क्वालिफिकेशन आता है. टुडे इट इज अ रिकॉर्ड इन माय 5 इयर्स ऑफ हिस्ट्री, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वालिफिकेशन. दिस शोज द क्रेडिबिलिटी ऑफ द कॉलेज. Point is ki there are more courses, but then students are starting with their exams, no? Understood, like Shilpa. Deciding MA Co 2, MA okay, Economics, okay. Right? So understood. Yes. A little less because we are starting with our exams. Otherwise, you might have found 13 to 14 courses in this. My God, ma'am. Let's connect with everyone. I am absolutely ecstatic to see such a wonderful crowd. Okay. Thank you so much. So let's start, students. All this qualification. You know, BCom, BBA, B vocational, Hindi, क्या बात है? Masters of Economics, MSc, BCA. I saw someone who already someone has अभी मैंने, okay, MA Economics, okay, BBA General, Bachelor of Vocational Software Development, Pushpendra, superb. Now, अभी सब लोग ध्यान देंगे और मैं आप लोगों को एक question भी पूछ रहा हूँ. Let us keep it interactive, students. ठीक है? ये हमारा सारा क्वालिफिकेशन, हम जो इतने सुबह उठ के 7 बजे मेहनत करते हैं, यू नो, उसके बाद वी कम टू द कॉलेज, पहले जब कॉलेज ओपन था, ऑनलाइन लेक्चर आप सुनते हो, इतनी मेहनत करते हो, एंड देन आफ्टर दैट यू नो घर पे काम भी करते हो, मम्मी के साथ खाना भी बनाते हो, कुछ लड़के घर का झाड़ू पोता भी करते हैं, तो आई सी सो मच ऑफ एफर्ट्स, इवन आई हैव डन इट. ठीक है, आई नीड टू अप्रिशिएट. COVID-19 में आपने पढ़ाई भी की, घर का काम भी किया, you made sure that you followed the COVID protocols. I understand कोई COVID patient भी affect हुए होंगे, तो आपने बहुत सारी चीजों को सहन किया हुआ है. You have suffered a lot, but you have come out of it. Fantastic guys, fantastic. Boys and girls, I'm proud of you. All right. Now, all these efforts, ठीक है, all my students, all these efforts that we have taken to complete our graduation, look at the screen, and to complete our masters. ठीक है, मेरी हैंडराइटिंग को जरा माफ करना, बिकॉज आई एम टाइपिंग फ्रॉम, आई एम राइटिंग फ्रॉम माय माउस. सो ग्रेजुएशन एंड मास्टर्स हम करते हैं फॉर वन रीजन, ओके, टू गेट अ फैंटास्टिक जॉब. यस, आई नो यू आर सेइंग यस विद मी, टू गेट अ जॉब. कोई है यहाँ पर? नहीं सर, मुझे शादी करनी थी इसलिए मम्मी ने बोला ग्रेजुएशन करो. नहीं नहीं सर, मेरे को तो बिजनेस ही करना है. नहीं सर, मैंने ग्रेजुएशन टाइम पास के लिए किया है, मेरे को कुछ काम नहीं था इसलिए मैंने कर दिया.
I'm quite sure there is not even a single student who did graduation for no reason. Graduation and masters, why do we do it? For a job, right? Yes, for a job. Is there anyone who has any other plans apart from job? Chatterbox mein dal do bhai. No hai to no bol do, hai to fir bata do. Respectful job, yes. Eventually, job. Yes, Yogesh, I agree. Any other, किसी का प्लान है सर? मैंने ना ग्रेजुएशन किया था, मेरे को ना सर मम्मी का बहुत प्रेशर था. ज्योति, यू हैड एनी अदर प्लान्स? यू आर सेइंग यस. यस फॉर अ जॉब, राइट? ओके, यस, एब्सोल्युटली. सो जॉब इज द अल्टीमेट थिंग. जॉब एक अल्टीमेट चीज है, ठीक है, ये सब मानते हैं. ग्रेट, फैंटास्टिक, आई एम हैप्पी. नाउ अभी ध्यान देना, ठीक है, और समझो इसको. ये जॉब, हम इतनी ग्रेजुएशन करते हैं, मेहनत करते हैं, यू स्टडी, यू गेट अप इन द मॉर्निंग, यू हेल्प योर फैमिली, यू कंप्लीट योर मास्टर्स, इवेंचुअली फॉर अ जॉब. नाउ आई एम आस्किंग यू वन स्मॉल क्वेश्चन, दिस इज माय फाइनल क्वेश्चन एंड आई प्रॉमिस यू, बिकॉज आई वांटेड टू अंडरस्टैंड योर साइकोलॉजी. व्हाई डू वी डू अ जॉब? इट्स अ वेरी स्टूपिड क्वेश्चन. सर, व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन इज दिस? इज दिस अ क्वेश्चन? व्हाट डू यू मीन बाय व्हाई डू वी डू अ जॉब? But I still want to understand. Why do we do a job, students? Why do we do a job? Why do we do a job? I want an answer, student. Any idea? Students, I want an answer. Self-respect. Fantastic answer, Raki. Fantastic answer. Sir, respect. What are you saying? Okay. Absolutely right. Only Swati knows why does she want to do a job. If you don't have a reason to do a job, then it is a big problem. To make life better, sir. I want to make my livelihood better. To earn money. Absolutely right, Yogesh. Krish. Absolutely right, sir. I am doing a job to earn money. Fantastic. Apni family ko support karna hai. Jyoti, family, bahut bahut sahi kaha apne. Aur batao. Bas yehi hai. Respect, paisa, family, aur kuch nahi hai. Hum job karte kyun hain? What is the reason to do a job? Aur batao, students. I don't want to hear only two or three people answering. Baki logon ko job nahi chahiye. सेल्फ इंडिपेंडेंट होना. इंडिपेंडेंट मेगा, एब्सोल्युटली राइट. डिपेंडेंसी खत्म करनी है सर. आई वांट टू बिकम सेल्फ इंडिपेंडेंट, SI, फॉर आवर ड्रीम्स टू कम ट्रू. अक्षत, बहुत बहुत सही जवाब दिया आपने. ड्रीम्स टू कम ट्रू. और बताओ, रिस्पेक्ट हो गया, पैसा हो गया, फैमिली हो गया, सेल्फ इंडिपेंडेंट, ड्रीम्स. यार, किसी को कुछ खरीदना नहीं है क्या लाइफ में? सर, मैं कुछ बड़ा करना चाहता हूँ या बड़ा करना चाहती हूँ. मेरे जॉब से सर ऐसा होना कि बस पापा को एक गाड़ी दे दूँ सर लेके एक दिन, तो मैं करके दिखाऊंगी आपको. व्हाट आई हैव प्लान्ड इन माय लाइफ. फैंटास्टिक अक्षत, सुपर, आई एम सो हैप्पी. व्हाट अबाउट अदर्स? 6 लोगों ने आंसर किया आउट ऑफ 88. अपना खुद का घर, राधिका, ये हुई ना बात. सर, घर खरीदना है मुझे. बट मैं श्योर हूँ राधिका, आप सबसे पहला, सैलरी अच्छी है तो आप एक एप्पल फोन लोगे मम्मी पापा के लिए, साड़ी और कुर्ता लोगे, फिर घर लेंगे. इम्प्रूविंग स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ, शिवानी, एब्सोल्युटली राइट. सर, जिंदगी सुधारनी है. आई वांट टू सर स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ बेटर करना है. कनाडा जाना है, भगवान मुनिका, आपको डायरेक्ट कनाडा जाना है. चलो सर, ट्रैवल, जबरदस्त, सुपर. ओके ओके, सो सैटिस्फाई आवर डेली नीड्स एंड टू मेक आवर पेरेंट्स विश कम ट्रू. सुपर, ठीक है. ये आंसर करो ना टुमारो. अगर किसी ने आपको टुमारो, इफ समवन आस्क्स यू कि व्हाई डू यू वांट टू जॉइन, यू नीड टू हैव योर आंसर्स रेडी. वो बोलेंगे तो फिर ग्रेजुएशन क्यों कर रहे हो आप? आपको तो पता ही नहीं है जॉब करना क्यों है. बस ग्रेजुएशन किया जा रहा है, पूरी दुनिया करती है, हम करते हैं. मास्टर्स पूरी दुनिया कर रही है, सर हम करते हैं. अरे करते क्यों हो? टेल देम आई एम डूइंग दिस बिकॉज आई वॉन्ट अ जॉब, पॉइंट नंबर वन. देन अ पर्सन विल आस्क यू, व्हाई डू यू वांट टू डू इट? फिर बताओ, आई वॉन्ट टू डू अ जॉब फॉर दिस रीजन.
ठीक है. नॉट ओनली दिस, डोंट यू फील यू ऑल्सो नीड टू इंश्योर योर लाइफ? हमारे मेडिकल के एक्सपेंसेस होंगे, करेक्ट? तो मैं यहाँ पर है ना, मेडिकल आजकल है ना कुछ भी हो सकता है, यू ऑल एग्री विथ मी? यस. कभी बाढ़ आ जाती है, कभी बारिश आ जाती है, कभी कोविड आ जाता है, कभी बर्ड फ्लू आ जाता है. भाई दुनिया में क्या चल रहा है पता नहीं, मेरे को आज तक नहीं समझ में आया. ओके, आई हैव स्टिल नॉट अंडरस्टूड द वर्ल्ड एज इट इज एंड इट इज पैथेटिक सिचुएशन. ठीक है, तो इमरजेंसी के लिए सर सेविंग होनी चाहिए, सपने हैं हमारे, घर लेना है, मम्मी पापा को खुश करना है. ठीक है सर, लाइफस्टाइल, ट्रैवल, अर्न मनी. Now, students, you will, I am not going to ask you this question. You will ask this question to yourself. Do you have to find or do you know a job that will fulfill all your requirements? Respect, earn, family, independence, life, home, dreams. Wajah nahi hai na, toh kuch nahi hoga. If you do not have reason, nothing is going to happen. Okay? Now, students, pay attention and understand this very carefully. अगर आप लोगों को ये सारे चीजें चाहिए, इफ यू वॉन्ट टू डू ऑल दीज थिंग्स, ऑल राइट, रिमेंबर वन थिंग, देर आर टू टाइप्स ऑफ प्राइमरी जॉब्स इन द मार्केट. ठीक है, कोई बोलना चाहता है ये दो टाइप के जॉब कौन से होते हैं? ठीक है, एक होता है पब्लिक सेक्टर जॉब, इसको अगर लिखना है लिख लो, जिसको हम गवर्नमेंट जॉब भी बोलते हैं. ठीक है, और दूसरा होता है प्राइवेट सेक्टर जॉब, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं प्राइवेट कंपनी के जॉब. ये तो आपको सबको पता ही होगा, इसमें तो मुझे कोई बताने की जरूरत भी नहीं है. ठीक है स्टूडेंट्स, दो तरीके के जॉब होते हैं सर, एक होता है सरकारी और एक होता है प्राइवेट सेक्टर. ठीक है, नाउ स्टूडेंट्स, मैं आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर फिगर बता रहा हूँ, इसको ध्यान से समझना, मैं रब कर रहा हूँ. मैं आज आप लोगों को जो ये दो टाइप ऑफ जॉब्स मैंने बताए हैं, इन दो टाइप ऑफ जॉब्स में जो होता है, ये जो दो टाइप ऑफ जॉब बताए हैं जिसमें ये जो पब्लिक सेक्टर वाला जॉब है, जो सरकारी जॉब कहते हैं, उसके बारे में आज हम बात करेंगे. मैं प्राइवेट सेक्टर के बारे में बात नहीं करूंगा. ठीक है, ऑल राइट. सो नाउ आई वॉन्ट यू टू टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ व्हाट आई एम प्रेजेंटिंग राइट नाउ. ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसको आपके फोन में रखो, यह आपको जिंदगी भर काम आएगा. ठीक है, स्टूडेंट्स एक चीज याद रखना, एक फैक्ट बता रहा हूँ. हमारे देश में ये जो पब्लिक सेक्टर जॉब्स हैं, सरकारी जॉब्स जो जिसको हम कहते हैं, ये हैव इंक्रीज्ड, ये बढ़ चुके हैं. ऑल राइट, दे हैव इंक्रीज्ड बाय 21%. ठीक है, प्लस में है ये, मतलब एग्जाम्पल दे रहा हूँ, अगर 100 जॉब्स है तो 121 हो चुके हैं अभी. ठीक है, ये है 2021 का एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट, 2021 का एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट. पॉइंट नंबर वन, प्राइवेट सेक्टर, प्लीज राइट इट डाउन. ठीक है, हमारे देश का एम्प्लॉयमेंट रेट जो 6% है, ठीक है, प्राइवेट सेक्टर हैज गॉन डाउन बाय 24%. इट हैज गॉन डाउन, ये नेगेटिव में चला गया है. इसका मतलब ये होता है कि जो करंट ऑल राइट लोग काम कर रहे हैं, उसमें से 24% पीपल हैव बीन आस्क्ड टू लीव, निकाल लिया गया उनको. तो प्राइवेट सेक्टर में जॉब मार्केट गिर चुका है, पब्लिक सेक्टर में जॉब मार्केट उठ रहा है. ठीक है, क्लियर है? ओके, सो 21% इंक्रीज, 24% गिर चुका है. आई बात समझ में? ठीक है, सो पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर में अप्लाई करने से पहले आप लोगों के दिमाग में ये होना चाहिए कि सर क्या गिर रहा है, क्या उठ रहा है. जो सेक्टर ऊपर जा रहा है वहां पर जॉब अप्लाई करोगे तो मिलेगा ना. जो सेक्टर गिर रहा है, जहां पर ऑलरेडी लोगों को निकाला जा रहा है, वहां पर आप सर पटकोगे तो कुछ मिलेगा? आस्क दिस क्वेश्चन टू योरसेल्फ. शायद मिले, शायद ना मिले, आपके लिए नसीब अच्छा होना चाहिए. दैट इज द रीजन व्हाई आई एम टेलिंग यू टुडे. ओके, आप सबको दोनों सेक्टर्स में अप्लाई करना है. दोनों में करो, जॉब जॉब होता है, घर चलता है भाई, दोनों में करो. जिसमें आपको नौकरी मिली उसमें आप आगे बढ़िए. ठीक है, बट मैं आज आपको प्राइवेट सेक्टर के बारे में नहीं बताऊंगा. ये फैक्ट बताना बहुत जरूरी था कि 21% बढ़ रहा है और 24% गिर रहा है, ये जरूरी. अच्छा, ओयो पता है आपको, ओयो रूम? यस और नो बोलो. रितेश अग्रवाल जो
ओनर है, पता है ओयो रूम्स? डू यू नो ओयो रूम्स? हाँ कि ना? स्टूडेंट्स डू यू नो ओयो रूम्स? मुझे ये मत बोलो कि आपको ओयो रूम्स कंपनी नहीं मालूम, पता है आपको ओयो? ठीक है, ये एक होटल बुकिंग कंपनी है, इन्होंने 5,300 एम्प्लॉइज को कोविड में निकाल दिया, इनफैक्ट इससे भी ज्यादा है एक लोकेशन पे बुला के, इट इज मोर देन 10,000 प्लस इन एंटायर वन ईयर, 10,000 एम्प्लॉयज को इन्होंने निकाला है फ्रॉम द कंपनी, क्यों? क्योंकि ये अफोर्ड नहीं कर सकते, बहुत सारे ग्रेजुएट्स मास्टर्स बीकॉम बीबीए जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो ओयू में एज एन अप्रेंटिस लगे थे उनको निकाला गया है। ओके स्टूडेंट्स, नाउ अब मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ, ठीक है, आप लोगों को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पता है? डू यू नो SBI? डू यू नो SBI? हाँ कि ना बताओ, चलो नो कौन बोल रहा है, सॉरी, अच्छा नो, यू नो वॉट इज SBI? पता है SBI क्या होता है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, सबको पता है हुँ? अच्छा अब मैं आप लोगों को बताता हूँ फैक्ट्स और फिगर्स। इफ यू रियली वॉन्ट अ फैंटास्टिक जॉब, इफ यू रियली वॉन्ट टू प्रोसीड इन लाइफ, और जो भी आपने रीजन दिए हैं मुझे, अगर वो आपको चाहिए तो मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ओके, प्लीज अप्लाई इन पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट में करना है करो, प्लीज अप्लाई इन पब्लिक सेक्टर, सरकारी जॉब्स, ठीक है। नाउ प्लीज स्टूडेंट्स अंडरस्टैंड दिस, गवर्नमेंट जॉब आर ऑफ 7 types, 7 तरीके के गवर्नमेंट जॉब होते हैं। सबसे पहला होता है बैंकिंग, लिख लो, समझ लो, स्क्रीनशॉट ले लो, सबसे पहला होता है बैंकिंग, ठीक है, सेकेंड होता है डिफेंस, थर्ड होता है PSU, ठीक है, फोर्थ होता है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड, फिफ्थ को कहते हैं हम स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, सिक्स्थ होता है टीचिंग, सेवेंथ को कहते हैं हम UPSC, और एट्थ होता है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग विच इज स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है, ऑलराइट। नाउ मेरे जितने भी ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स अभी हैं और जो मास्टर्स परस्यू कर रहे हैं, योर प्राइमरी ऑब्जेक्टिव शुड बी बैंकिंग, ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते, बट आपका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होना चाहिए है बैंकिंग सेक्टर, एम आई क्लियर, जो सबसे पहला जॉब है। मैंने आपको क्वालिफिकेशन क्यों पूछा, बीकॉम बैफ बीबीए बी वोकेशनल, इनफैक्ट बीएससी आईटी एमएससी एमए स्टूडेंट्स और एमए इकोनॉमिक स्टूडेंट्स, इफ यू डोंट अप्लाई इन बैंक देन वेयर आर यू प्लानिंग टू अप्लाई, माय बीकॉम स्टूडेंट्स, ओके, और एनी अदर क्वालिफिकेशन। नाउ पे अटेंशन स्टूडेंट्स, आई एम गोइंग टू स्टार्ट, मैं आपको सारी चीजें एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आई एम नॉट गोइंग टू एक्सप्लेन यू ऑल द गवर्नमेंट ओपनिंग्स, आई विल बी प्रीडोमिनेंटली कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन बैंकिंग, ठीक है, आई विल बी प्रीडोमिनेंटली कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन बैंकिंग ओनली, ठीक है, ओके, सो बैंकिंग सेक्टर, ओके, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट। नाउ स्टूडेंट्स जरा ध्यान देना और इसको समझना, बैंकिंग सेक्टर में सबसे पावरफुल बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, SBI का नाम सुना है आपने? Have you heard about SBI? Yes, you already said yes. मुझे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में एक अच्छी चीज बताओ, टेल मी वन थिंग दैट यू नो अबाउट SBI, टेल मी वन थिंग यू नो अबाउट SBI। बताओ, I want everyone to take efforts. क्या है SBI में? SBI के बारे में कुछ बताओ. Then I will tell you what is SBI popular. Absolutely no idea.
ओके पब्लिक सेक्टर बैंक है, इंटरनेशनल पब्लिक सेक्टर है, परमजीत सही कहा, सतपाल आप भी सही हो। और कुछ बताओ थोड़ा सा, एनीथिंग एल्स? जीरो बैलेंस अकाउंट, ओके योगेश करेक्ट। और बताओ मतलब क्या जानते हो आप सरकारी बैंक्स के बारे में? ये पूरा सेशन है गवर्नमेंट जॉब ओपनिंग्स, क्या जानते हो आप सरकारी बैंक के बारे में? ग्रेट इन्वेस्टमेंट फॉर लॉन्ग टर्म, मनीष सही कहा आपने, बस इतना ही पता है, और कुछ बोलो ना यार। सबसे पुराना बैंक है SBI। मनी इज सिक्योर, ओके त्रिमेश ठीक है, मनी इज सिक्योर ठीक है, नो मंथली एवरेज बैलेंस चार्ज, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ओके ग्रेट। नाउ अभी ध्यान दो ठीक है और इसको समझो। देखो SBI है ना ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, SBI दुनिया की, हमारे देश की तो सबसे प्रथम बैंक है, नंबर वन बैंक है। आपने फॉर्चून 500 का नाम सुना है? हैव यू हर्ड अबाउट दिस टर्म? फॉर्चून 500 सुना है आपने नाम? फॉर्चून 500 कंपनी, करेक्ट परमजीत, योर आंसर। फॉर्चून 500 सुना है? योर राइट परमजीत। हैव यू हर्ड अबाउट फॉर्चून 500? ठीक है, एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, टेस्ला, ये कंपनियों का नाम सुना है? सुना है नहीं सुना है? माइक्रोसॉफ्ट, ये बड़े बड़े कंपनी है करेक्ट। मैं आप लोगों को एक चीज बता रहा हूँ जो आप लोगों को आज एक बहुत बड़ी जनरल नॉलेज मिलेगी। फॉर्चून 500 देश की वो, दुनिया की वो कंपनियां हैं, दुनिया की वो कंपनियां हैं जो टॉप 500 रैंक में आती है, 500 टॉप रैंकिंग में। Amazon, absolutely right Yogesh, दुनिया की टॉप 500 कंपनियां, मैं Amazon, Microsoft, Google, Apple, आप लोगों को यकीन नहीं होगा, SBI is a Fortune 500 organization. It is a Fortune 500 organization. Okay, State Bank of India दुनिया की 500 टॉप कंपनियों में आती है, फॉर्च्यून 500, टेस्ला, एब्सोल्युटली राइट, समझ रहे हो आप ये बात? दुनिया की, हमारे भारत देश की सबसे प्रथम नंबर वन कंपनी, ठीक है, नॉट नंबर वन बट नंबर वन बैंक, और दुनिया में ठीक है, SBI का रैंक आता है 252 रैंक है फॉर्च्यून 500 टॉप कंपनी, समझ रहे हो बात? सो बताना मैं आपको ये चाहता हूँ और इसको आप समझो कि हमारे देश में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो फॉर्चून 500 है वो साल में 4 वैकेंसीज निकालते हैं, प्लीज इसको लिख लो, 4 वैकेंसीज ठीक है, जिसमें आप लोगों को अप्लाई करना ही है। अप्लाई नहीं किए तो फिर मुझे नहीं पता कि आप लोगों को कहाँ पर जॉब मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी नेगेटिव ग्राफ में जा रहा है हमारा प्राइवेट सेक्टर। 4 वैकेंसीज बता रहा हूं, लिख लो, SBI AO, ये पहला, SBI PO, SBI SO, और चौथा आता है SBI Apprentice Officer। SBI Apprentice Officer, ये टोटल 4 वैकेंसीज है। हर साल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कुल मिला के, हर साल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कुल मिला के तकरीबन 28,000 वैकेंसी निकालता है, 28,000 वैकेंसीज इन अ ईयर। हमारे देश की नंबर वन बैंक, दुनिया की टॉप 250 कंपनी, और हमें सिर्फ उसके कुछ फीचर्स पता है। हाउ मेनी स्टूडेंट्स, मुझे ये बताओ ठीक है, ये सेशन किसके लिए हमने रखा हुआ है? इसके लिए अभी आपको मैं मेन रीजन बताता हूँ। 6,200 वैकेंसी निकाली है SBI ने इन द मंथ ऑफ जुलाई 2021, जुलाई 2021, 26th ऑफ जुलाई, मैं डेट भी लिख देता हूँ, 26 जुलाई 2021 ठीक है, इज द लास्ट डेट टू अप्लाई फॉर 6,200 वैकेंसी बाय SBI अप्रेंटिस ऑफिसर। मुझे बताओ कि कितने स्टूडेंट्स को इसके बारे में पता था?
6200 वैकेंसी, बस यस करना, नहीं पता तो ईमानदारी से बोलो सर नहीं पता, नो और यस, मुझे दो ही आंसर चाहिए। अंजलि ने बहुत ईमानदारी से कहा नो, मेघा नो, पिंकी नो, योगेश नो, श्रुति नो, नेहा नो, रोहित नो, पुष्कर नो, मोनिका नो, मोहित नो, कृष्णा नो, सब नो। आप समझ रहे हो सर, जॉब नहीं है, हमें जॉब नहीं मिल रहे, जॉब आपके सामने है बट आपने अप्लाई नहीं किया। मास्टर्स के स्टूडेंट मुझे बताइए, चलो चैट बॉक्स में डालो, कितने मास्टर्स के स्टूडेंट्स को पता था कि यू आर एलिजिबल फॉर SBI अप्रेंटिस ऑफिसर, ये तो अंडर ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकता है। आई एम नॉट इवन गेटिंग अ सिंगल आंसर। सोनम, अमीशा, ज्योति, संजय, सब पता कहूंगा मैं, सब बताऊंगा। योगेश टेंशन मत लो, आप समझ रहे स्टूडेंट्स, 28,000 वैकेंसी में से 6,000 वैकेंसी आपके सामने है, 6,000 वैकेंसी आपके सामने है। कितने बच्चों ने अप्लाई किया, कितने बच्चों को पता था चलो छोड़ दो अप्लाई करना, और फिर हम बोलते हैं कि सर मैम जॉब नहीं है। जॉब है, आपको पता नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, और उसमें आपकी गलती नहीं है। इट इज नॉट योर फॉल्ट दैट यू डू नॉट नो वेदर SBI की वैकेंसी आई है कि नहीं है, यह आपकी गलती नहीं है, याद रखना है बात, ठीक है स्टूडेंट्स, कोई दिक्कत नहीं। सो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, SBI अप्रेंटिस ऑफिसर ये होता है कुछ अंडर ग्रेजुएट्स के बच्चे और कुछ ग्रेजुएट्स के बच्चों के लिए, ये वैकेंसी दोनों सेक्टर्स अप्लाई कर सकते हैं, दोनों ग्रेजुएट्स एंड अंडर ग्रेजुएट्स अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अप्रेंटिस का मतलब ये होता है आपको 3 साल के लिए एज एन अप्रेंटिस ऑफिसर लेंगे, उसके बाद आपको परमानेंट किया जाएगा। आई बात समझ में, ग्रेट। नाउ स्टूडेंट जरा ध्यान देना और इसको समझना मैं क्या कहना चाहता हूं, ठीक है, ध्यान देना और इसको समझना मैं क्या कहना चाहता हूं, ओके। नाउ फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट आई वांट यू टू अंडरस्टैंड इज दैट SBI हर साल जो 28,000 वैकेंसी निकालती है, इसके वैकेंसी के लिए आप लोगों को बैठना है, ठीक है। जस्ट गिव मी 1 मिनट, मैं और एक एक पेज ओपन कर रहा हूं। जैसा मैंने आपको कहा SBI की वैकेंसीज आती है हर साल, ओके। अभी मुझे ये बताओ, आप सब लोग ने शायद से नेशनलाइज्ड बैंक्स का नाम सुना है, नेशनलाइज्ड बैंक्स क्या होता है, डू यू नो नेशनलाइज्ड बैंक्स, जिसको हम बोलते हैं गवर्नमेंट बैंक्स, ये तो आपको पता ही होगा, यस और नो, वो है यहां पर जिसको नेशनलाइज्ड बैंक्स के बारे में नहीं पता था, we all know what is nationalized banks, ठीक है। Now students, nationalized banks मैं बता देता हूं क्या है। Nationalized banks होते हैं सरकारी banks, okay, point number one, okay। अब मैं आपको सरकारी banks के बारे में बता देता हूं, आपने शायद से पंजाब नेशनल बैंक का नाम सुना है, okay, IDBI बैंक, बैंक ऑफ बड़ौदा, फेडरल बैंक, कैनरा बैंक, सिंडिकेट बैंक, ओके, जम्मू एंड कश्मीर बैंक, लक्ष्मी विलास बैंक, सेंट्रल बैंक, इनका नाम सुना है, बैंक ऑफ इंडिया, ये तो दुनिया देश की सबसे बड़ी बैंक है, मतलब वन ऑफ द टॉप बैंक्स, ठीक है, आपको पता है ये सारे हैं नेशनलाइज्ड बैंक्स, ऑलराइट। सो ये जो नेशनलाइज्ड बैंक्स हैं, इनकी एक वैकेंसी आती है, अच्छा, ये सारे नेशनलाइज्ड बैंक स्टूडेंट्स जो आप लोग देख रहे हो, मैं आप सब, मेरे स्पेशली बीकॉम, बीसीए, एमसीए, बीबीए सारे स्टूडेंट्स, टेक्निकल नॉन टेक्निकल जॉब्स ये सारे नेशनलाइज्ड बैंक्स में निकलते हैं। माय बीसीए और मेरे जो एमसीए के स्टूडेंट है, एक बात याद रखना, बैंक आईटी के बिना और कंप्यूटर के बिना नहीं चलती है, नहीं चलती है, ठीक है। सो
IBPS is the name of the examination जो सारे nationalized banks के लिए vacancy लेती है. ये सारे nationalized bank के vacancy के लिए job लेती है. Correct? Okay. Now, my only request to you is, students, that my only request to you is that all nationalized banks total number of vacancies 21,000 निकालते हैं, 21,000 vacancies निकालते हैं. ये 21,000 vacancies आप लोगों को अप्लाई करना है, 21,000 नेशनलाइज बैंक के वैकेंसीज इन IBPS PO AO एंड SO. ठीक है, ओके. इसके बाद स्टूडेंट्स, आप लोगों ने RBI का नाम सुना है? यू नो व्हाट इज रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया? व्हाट इज RBI? सुना, RBI करता क्या है? चलो बता दो यार, मैं ये जानना चाहता हूँ, व्हाट डज एन RBI डू? सबको पता है RBI है. स्टूडेंट्स हु आर इनटू अकाउंटिंग, मास्टर्स इकोनॉमिक्स, एवरीवन नोज व्हाट इज RBI. मतलब इतना तो आप लोगों को जनरल नॉलेज अच्छा है, मैं जानता हूँ. बताओ ये RBI क्या है, करता क्या है ये RBI? व्हाट डज इट डू? मॉनेटरी पॉलिसी कंट्रोल करता है. पिंकी एब्सोल्युटली राइट, बैंक पर नजर रखना. संजय बहुत ही सही उमदा जवाब दिया आपने. किसी बैंक ने गड़बड़ कर दी तो सीधा पेनल्टी लगा देता है. और बताओ, अरे सबसे इंपॉर्टेंट काम तो बताओ RBI का क्या? हाँ ठीक है, रेगुलेट मनी. पुष्कर, मनी मतलब क्या? ये बैंक लोन देता है, सोनी का, बहुत सही कहा. अरे सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो बताओ. कम ऑन स्टूडेंट्स, सोचो सोचो सोचो, मैं इतने जल्दी आसानी से आंसर नहीं करूंगा. पुष्कर, मनी मतलब क्या? इश्यू लोन टू बैंक. अरे हाँ बाबा, नहीं आप लोग है ना पॉइंट पे नहीं बता रहे हो. पॉइंट पे मनी की कॉस्ट बनाना, टू मेक गाइडेंस, कंट्रोल मनी सप्लाई. सतपाल ने सही सही आंसर किया. नोट छापना सर, मॉनेटरी पॉलिसी तब बनेगी, लोन आप तब दोगे जब पैसा बनाओगे, राइट? अरे बाबा, करेंसी कौन बनाता है, कॉइन कौन मिंट करता है, ये तो करो. चलो सतपाल, आपने मेरी जान बचा ली. ठीक है, सप्लाई करेंसी नोट्स. परमजीत एब्सोल्युटली राइट. कंट्रोल इन्फ्लेशन राधिका एब्सोल्युटली राइट. आप सब लोग सही हो. बट कल को किसी ने RBI क्या करता है पूछा ना, तो सबसे पहला नोट छापता है. नोट छापेगा तो बैंक को कंट्रोल करेगा ना, नहीं तो कंट्रोल कैसे करेगा, लोन कैसे देगा? ठीक है, इन्फ्लेशन कंट्रोल कैसे करेगा? लिक्विड कैश जब मार्केट में फैलता है, इन्फ्लेशन को ऊपर नीचे कंट्रोल कौन करेगा? RBI है. बट सबसे पहले पैसा छापो, पैसा बनाओ. ओके, तो ये याद रखना. सो RBI साल में 2 वैकेंसी निकालती है, और मैं सारे स्टूडेंट्स को रिक्वेस्ट करता हूँ, अप्लाई करो. आपकी देश की बैंक है, तुम लोग नहीं करोगे तो कौन? चाइना करेगा और अमेरिका करेगा? कौन करेगा? SBI दुनिया की टॉप 250 बैंक है, कौन करेगा? नेशनलाइज बैंक देश की बैंक है, कौन करेगा? एक तो प्राइवेट में जॉब फसल रहे हैं, सरकारी जॉब्स उठ रहे हैं, यहाँ पे अप्लाई करता ही नहीं है, हमें पता ही नहीं है. हमें RBI में अप्लाई करो, साल में 2 वैकेंसी आती है, RBI ग्रेड बी, RBI असिस्टेंट, अप्लाई करो. ठीक है. अच्छा, सेबी का नाम सुने हो? सेबी, सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया. सुना है कभी नाम? कहीं याद आ रहा है जहन में? I want an answer, student. Do you know SEBI?
What does SEBI do? What does SEBI do? क्या करता है सेबी बताओ. चलो सॉरी एक छोटा सा इंपॉर्टेंट मैसेज आ गया था. आई हैड टू अटेंड. व्हाट डस सेबी डू? करता क्या है सेबी? 18 जवाब तो आए हैं पर देखते हैं उसमें से. सुना है सर करता क्या है शायद आधी जनता को खबर नहीं होगी बट नो प्रॉब्लम. आपने स्टॉक एक्सचेंज सुना है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ओके और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज सुना है ये NSE और BSE सुना है राइट करेक्ट सुना है. इनको कंट्रोल करने का काम मार्केट को रेगुलेट करने का काम होता है सेबी का सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया. भैया बहुत पावरफुल पोस्ट होती है ठीक है. सेबी का अगर आपके पास आईडी कार्ड है ना बड़े बड़े है ना खड़े हो जाते हैं अपने चेयर पे. आपने बोल दिया ना आप सेबी के ऑफिसर हो सामने वाला इंसान खड़ा हो जाएगा ठीक है. ऑलराइट सो सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया स्टूडेंट्स प्लीज अप्लाई करो अप्लाई करो. अच्छी जॉब है बहुत वैकेंसी आती है सेबी साल में दो बार वैकेंसी निकलता है आप लोगों को जॉब मिल जाएगी. ओके नाउ एक और एक वैकेंसी के बारे में बता रहा हूँ स्टूडेंट्स. मेरे सारे MCA BCA बैचलर ऑफ कॉमर्स एंड BBA स्टूडेंट्स एंड ऑल बी वोकेशनल टू एंड मास्टर स्टूडेंट्स टू यू कैन अप्लाई फॉर द बिगेस्ट इंश्योरेंस कंपनी ऑफ इंडिया LIC. ओके विद LIC देर आर 4 मोर गवर्नमेंट इंश्योरेंस कंपनी नेशनल इंश्योरेंस ओरिएंटल इंश्योरेंस लाइफ इंश्योरेंस एंड जनरल इंश्योरेंस. आप लोगों को पता था देर आर 4 गवर्नमेंट के इंश्योरेंस कंपनी है. देर आर 4 गवर्नमेंट इंश्योरेंस कंपनीज OIC NIC LIC GIC ठीक है चारों में अप्लाई करो अप्लाई ठीक है. चलो स्टूडेंट अभी मैंने आप लोगों को मेजरली सारे चीजों को कवर कर दिया है. वी हैव स्पोकन अबाउट अप्रोक्सीमेटली 80,000 प्लस वैकेंसीज. ये चारों इंश्योरेंस कंपनी का जो मैंने नाम लिया है इसी में टोटल कुछ मिला के 12,000 वैकेंसीज आती है ठीक है. तो टोटल 80,000 वैकेंसीज है. मैं चाहता हूँ सब लोग अप्लाई करो. अभी एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज दिखाता हूँ. लेट अस सी व्हाट इज द सैलरी स्ट्रक्चर इन ग्रेड पे. तो मैं आप लोगों को एक चीज बता रहा हूँ. अगर आप कोई भी प्राइवेट बैंक में जॉब करोगे इफ यू अप्लाई फॉर एनी प्राइवेट बैंक इफ यू अप्लाई फॉर एनी प्राइवेट बैंक ठीक है कोई भी प्राइवेट बैंक में जॉब के लिए अप्लाई करोगे इस प्राइवेट बैंक में आपकी स्टार्टिंग सैलरी फॉर अ ग्रेजुएट इज 12,000 अगर मास्टर्स हो तो 16,000 मिलेगी. यू वॉन्ट टू ट्राई यू कैन ट्राई. ओके दिस इज अ नॉर्मल कोर्स फॉर एनी प्राइवेट बैंक राइट नाउ इन इंडिया. अभी जरा ध्यान से सुनो ठीक है. अभी ध्यान से सुनो मैं आप लोगों को सरकारी बैंक की सैलरी स्ट्रक्चर बता देता हूँ. एक काम करो गूगल पे डालो ठीक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया प्रोबेशनरी ऑफिसर ये डालना ये डालना और उसके बाद आपको क्या रिजल्ट आता है वो चेक करो. देखते क्या रिजल्ट आता है. ये मैंने ओपन करके रखा था ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो ठीक है. लेट मी सी व्हाट इज द रिजल्ट. सो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया प्रोबेशनरी ऑफिसर आप सब डाल सकते हो प्रोबेशनरी ऑफिसर एसोसिएटिव ऑफिसर अप्रेंटिस ऑफिसर कुछ भी डालो आप ठीक है. आपको इंडिविजुअल सैलरीज पता लगेगी उसकी. स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ठीक है प्रोबेशनरी ऑफिसर सैलरी इज 8,20,000 पर एनम. ये है ना आपको दुबई सिंगापुर और कनाडा में भी ये तनख्वाह नहीं मिलेगी. पता है आपको 8,80,000 कितनी होती है पर एनम पर मंथ बताओ कितनी होती है ये. चलो बताओ मैं देखता हूँ आपका मैथमेटिक्स कितना अच्छा है. अगर 8,20,000 आपको तनख्वाह मिल रही है SBI में एज अ प्रोबेशनरी ऑफिसर तो बताओ कि आपकी तनख्वाह पर मंथ कितनी होगी. राधिका 8,20,000 पर ईयर है तो पर मंथ कितनी होगी बेटा 8,20,000 ही होगी. नहीं राधिका आई वॉन्ट यू टू आंसर द क्वेश्चन एवरी वन विल आंसर. चलो मोहित ने कर दिया है. बाकी बच्चे लगता है आपको ये सैलरी नहीं चाहिए.
अंजलि ने कर दिया है, सत्य प्रकाश ने किया हुआ है, राधिका ने नहीं किया हुआ है, अंजलि ने किया हुआ है, राहुल बताओ बताओ जल्दी बताओ, स्टूडेंट्स बताओ, इतनी सैलरी देखिए कभी, मतलब किसी पे पैकेज पे 68,000 रुपीज पर मंथ, ये SBI की सैलरी है, ठीक है, ओके। नाउ लेट मी शो यू RBI ग्रेड बी, ठीक है, सिर्फ गूगल पे डालो RBI ग्रेड बी सैलरी और देखो आपको क्या रिजल्ट आता है। बताओ मुझे RBI ग्रेड बी की सैलरी कितनी है, टेल मी व्हाट इज द फर्स्ट सैलरी ऑफ RBI ग्रेड बी, आपको स्क्रीन के सामने क्या दिख रहा है, मैं ये जानना चाहता हूं। What is the salary? बस पुष्पेंद्र ने आंसर किया हुआ है बस, और बाकी उनको शायद स्क्रीन मेरी क्लियर होगी बट आपको शायद सैलरी दिख नहीं रही है। मेरा सवाल सिंपल है, RBI ग्रेड बी की सैलरी कितनी है, इट इज 77,208। मैं आपको है ना सैलरी कंपोनेंट बता देता हूँ, हमेशा याद रखना सैलरी दो पार्ट में डिवाइड होती है, ठीक है, ये होता है आपका बेसिक पे, इसके बाद आपको अलावेंसेस ऐड किए जाएंगे और अलावेंसेस ऐड करने के बाद आपकी सैलरी बनती है 77,000। समझ में आ रही है बात, ये फ्रेशर को सैलरी देते हैं और शायद आप लोग ने इसके बारे में सोचा भी नहीं होगा। लेट अस सी की व्हाट इज LIC ADO सैलरी, ठीक है, मैं यहाँ पे डालता हूँ, बहुत सारे बच्चे हैं जो इसके लिए भी अप्लाई करते हैं। जस्ट पुट LIC ADO और देखो आपकी सैलरी क्या आती है, 21,000 रुपीज आपकी बेसिक पे होगी, ठीक है, बेसिक पे 21,000, इसके बाद अलावेंसेस ऐड करने के बाद आपकी सैलरी बनती है 55,000। मैं यहाँ पर बता रहा हूँ 21,000 बेसिक पे प्लस अलावेंसेस, ये देखो ये सारे 21 प्लस 1300 प्लस 24,000 प्लस ये सारे आप चीजें ऐड करते जाओगे ना तो आपकी सैलरी बनती है, नॉट ऑल कंपोनेंट, ठीक है, नॉट ऑल कंपोनेंट बट 21,000 प्लस अलावेंसेस, मैं आपको बता रहा हूँ कितनी होती है सैलरी, ठीक है, अगर मैं सारे अलावेंसेस को ऐड कर दूं तो आपकी सैलरी होगी 32,000 पर मंथ। LIC ADO की इतनी सैलरी होती है 32,000 पर मंथ, ठीक है। तो मैंने आपको एक बेसिक आइडिया दिया है कि क्या सैलरी स्ट्रक्चर गवर्नमेंट देती है, सरकार क्या क्या सैलरी स्ट्रक्चर देती है, और मैं चाहता हूँ कि आप लोग है ना ये बैंकिंग सेक्टर को थोड़ा सीरियस ले लो। मैं ये नहीं कहता कि प्राइवेट जॉब मत करो, घर चलते हैं यार उससे, बहुत लोगों के घर चलते हैं, आपके मम्मी पापा शायद प्राइवेट में ही काम करते होंगे, घर पे रोटी तो प्राइवेट बैंक प्राइवेट कंपनियों से ही आती है ना। मैं ये नहीं कहता प्राइवेट जॉब्स गलत है, मैं ये कहता हूँ अभी जॉब्स नहीं है प्राइवेट में, जॉब्स है पब्लिक सेक्टर में। आप प्राइवेट में अप्लाई करो ना, मैंने कहाँ मना किया है, कौन मना किया, दोनों में करो, बट स्टूडेंट प्लीज सिर्फ प्राइवेट में अप्लाई मत करो, सिर्फ प्राइवेट में अप्लाई मत करो, बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी, सिर्फ प्राइवेट में अप्लाई मत करो, ठीक है, ये मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है। ना स्टूडेंट जरा ध्यान देना और इसको समझना, ठीक है, हमारे हमारे जो बैंकिंग सेक्टर है उसके अलावा अगर आपको डिफेंस में जाना है एज एन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, और मेरे BCA और MCA के स्टूडेंट्स प्लीज थिंक ऑफ गेटिंग इनटू डिफेंस, यहाँ पर टेक्निकल पोस्ट होती है, नॉट एज अ सोल्जर और अ कैप्टन और अ मेजर, बट यस आपकी हायरार्की भी नॉट एज अ सोल्जर बट हाँ कैप्टन मेजर एंड यू नो ऑल अदर डिफरेंट डेजिग्नेशन दैट आर प्रिस्क्राइब्ड इन डिफेंस, प्लीज अप्लाई, ठीक है स्टूडेंट्स, अप्लाई फॉर SSC, ओके, हायर सेकेंडरी लेवल अप्लाई करो, ठीक है। मैं आपको एक दिखाता हूँ SSC के थ्रू BCOM के स्टूडेंट, यंग कस्टम्स ऑफिसर, लेट मी शो यू समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग। कभी कस्टम्स का नाम सुना है आपने, कस्टम्स ऑफ इंडिया, सुने हो कि नहीं सुने हो कस्टम्स,
ये होते हैं कस्टम के ऑफिसर, ठीक है, जो स्मगलिंग का माल पकड़ते हैं, दिख रहा है ये हाथ में सोने के बिस्किट, ठीक है, ये कस्टम ऑफिसर होते हैं, ठीक है। इनकी एक एग्जाम होती है जिसको हम बोलते हैं SSC, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। अप्लाई करो यार, कुछ ऐसा करो, ठीक है, डोंट अप्लाई इन अ प्राइवेट बैंक जहां पर आपको टेलीकॉलिंग का काम दे रहे हैं और सुबह शाम कस्टमर आपको कोस रहा है, ऐसा छोटा काम मत करो, ठीक है, बड़ा काम करो यार, कुछ यू नो ऐसा करो कि जिसमें मम्मी पापा का नाम हो, मतलब भाई मेरा बेटा कस्टम्स में, मेरी बेटी कस्टम्स में, ठीक है। आप लोगों को मैं यंग कस्टम ऑफिसर्स बताता हूँ, ये उनकी रैंक होती है कस्टम ऑफिसर्स की, ठीक है, यंग कस्टम ऑफिसर्स की ट्रेनिंग बता देता हूँ आपको। देखो यंग कस्टम ऑफिसर्स ज्वाइन करते हैं यार, कुछ बड़ा करो, वर्दी कमाओ, अशोक स्तंभ होना चाहिए अपने कैप पे, आपके आईडी कार्ड देख के आधी जनता डर जानी चाहिए, ठीक है। ये मैंने आपको एक SSC की एग्जाम बताई है, ऑलराइट, आई विल जस्ट शो यू एक छोटा ट्रेनिंग था कस्टम ऑफिसर्स। कस्टम सर बेसिकली आप एयरपोर्ट अथॉरिटी में भी होते हो और यू आर ऑल्सो पोस्टेड इन नॉट ओनली इन एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया बट यू आर ऑल्सो पोस्टेड इन, ये देखो यंग लड़के, यंग बॉयज एंड गर्ल्स कस्टम्स की ट्रेनिंग ले, मजा आता है ऐसे काम करने में, ठीक है। एक था मेरे पास इमेज, हाँ ये वाला इमेज देखो, 6 हफ्ते की ट्रेनिंग होती है, दिस इज कस्टम ऑफिसर्स। आपको एक यूनिफॉर्म मिलता है, यू बिकम एन ऑफिसर ऑफ क्लास 1 रैंक, यंग बीकॉम बीबीए डीसीए एमसीए स्टूडेंट्स हैव क्लियर्ड कस्टम्स, ओके। सो बहुत सारी चीजें हैं गवर्नमेंट सेक्टर में, देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट यू कैन डू। बैंकिंग सेक्टर इज फैंटास्टिक, केबिन का जॉब मिलता है, यू नो यू गेट अ जॉब विच इज एज पर योर रिक्वायरमेंट, लॉट ऑफ थिंग्स दैट कैन हैपन, ओके। सो स्टूडेंट्स वही हैं, मैं आपको सबको रिक्वेस्ट करता हूँ कि अप्लाई करो, कस्टम्स में करो, एक्साइज में करो, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में करो, बैंकिंग, इंश्योरेंस, RBI, SEBI, रेलवेज, माई गॉड इतने सारे वैकेंसीज हैं, इतने सारे वैकेंसीज हैं, टोटल 1,80,000 वैकेंसीज सिर्फ COVID-19 में आए हैं, 2020, मतलब COVID-19 का जो टाइम था। प्लीज अप्लाई करो, डोंट मिस ऑन दी अपॉर्चुनिटी, और 2021 में वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, इट विल इंक्रीज बाय 2021 बाय एग्जैक्टली 21%, इट विल इंक्रीज, इट विल इंक्रीज। सो आई वॉन्ट यू टू टेक दिस सीरियसली, आप मुझे बताओ आपको क्या करना है, मैं आपको बताऊंगा कि क्या बेस्ट है। बैंकिंग इज बेस्ट, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन इज बेस्ट, मेहनत करनी पड़ती है, UPSC इज ऑल्सो बेस्ट, डिफेंस इज ऑल्सो गुड, रेलवे इज ऑल्सो गुड, ठीक है। ये 4-5 ऐसे गवर्नमेंट एग्जाम्स है जिसके बारे में आप सोच सकते हो, एंड आई विल टीच यू, ठीक है। सो स्टूडेंट्स एक लास्ट पॉइंट, एज लिमिट बता रहा हूँ आपको, एज लिमिट इज बिटवीन 19 to 32, आपकी एज 19 to 32 के बीच में होनी चाहिए, यू शुड बी एन इंडियन ऑन पेपर, जो आप सभी हो मैं जानता हूँ, ठीक है, यू शुड बी एन इंडियन ऑन पेपर, एंड इफ यू आर एन अंडर ग्रेजुएट यू कैन अप्लाई फॉर फ्यूर गवर्नमेंट जॉब्स, इफ यू आर ग्रेजुएट यू कैन अप्लाई फॉर ऑल गवर्नमेंट जॉब्स, आप दोनों को अप्लाई करना है। आप मास्टर्स हो तो आप सब दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप अंडर ग्रेजुएट हो तो मैं आपको बताऊंगा वही गवर्नमेंट एग्जाम देनी है, ठीक है। सो दिस इज द एंटायर स्टोरी स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव अंडरस्टूड बेसिक फंडामेंटल। मैं जानता हूँ आप सब तकलीफ में हो, मैं जानता हूँ घर पे प्रेशर होता है, पढ़ाई का बहुत प्रेशर होता है, बट हमें करना है। नेपोलियन हिल ने एक बात कही थी, इफ योर गोल्स आर डिफाइंड योर मीन्स विल फॉलो। करना क्या है पता है ना, रास्ता अपने आप मिलता है, बट प्रॉब्लम क्या है ना, करना क्या है ना ये पता नहीं होता, बस आप करते रहते हो, इसीलिए ना रास्ता हमेशा हेवायर हो जाता है। डोंट डू दैट। करना क्या है ना सोच के रखो, सर मुझे कस्टम ही निकालना है, सर मुझे बैंक में जनरल मैनेजर ही बनना है, सर मुझे गवर्नमेंट अफसर ही बनना है, बात खत्म हो गई, सर मुझे सुनना ही नहीं है कुछ, मैं अपने आप को 1 साल दूंगी, आप पढ़ाओ, मैं पढ़ाऊंगा आपको, आई विल टीच यू। मेहनत करो स्टूडेंट्स, एक बात याद रखना, बेटा अगर OU रूम में काम करता है
ठीक है, और बेटा SBI में काम करता है ना, तो पापा और मम्मी को पता है ओयूरू में काम क्या करता है, टेलीकॉलिंग ही होती है सर, क्या दिक्कत है, कस्टमर केयर। आपको बीकॉम बीएससी बीएफ बैफ बी वोकेशनल और बीसीए में नहीं सिखाया है टेलीकॉलिंग कैसे करने का, वो 12th के बच्चे करते हैं। आप ग्रेजुएट हो, मास्टर्स डिग्री होल्डर हो, वो करो जो आपको इज्जत दे, ठीक है। पापा जब मम्मी जब बोलती है ना मेरी बेटी ओयू में काम करती है, सबको पता होता है, इट्स अ कस्टमर केयर कॉल, ठीक है, अनलेस एंड अंटिल योर वाइस प्रेसिडेंट और जनरल मैनेजर, सबको पता होता है, ठीक है। सेकेंड थिंग, व्हेन यू वर्क इन SBI सेबी कस्टम्स, मेरा बेटा है ना सर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में, वो एयरपोर्ट में सर मेरा एक छोटा काम है, इधर आपके बेटे को बोल दो ना कर देने के लिए, ये होता है इससे। पापा वर्क फॉर योर पेरेंट्स यार, बहुत किया उन्होंने, अपने लिए करो, एक ही बार कोशिश करो, आई एम टेलिंग यू ट्राई वंस। तीन सब्जेक्ट की पढ़ाई करनी है, क्वांट रीजनिंग और इंग्लिश में पढ़ा दूंगा आपको, आई विल टीच यू, मतलब मेरी टीम ऑफ फैकल्टी है वो पढ़ा देंगे, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, आई हैव टेकन मोर देन 1 आवर, आई वॉज सपोज टू फिनिश दिस इन 45 मिनट्स, बड़ा मजा आया मुझे। आई होप आई हैव गिवन यू द राइट इन्फॉर्मेशन एंड आई होप यू हैव अंडरस्टूड। बोर तो नहीं किया ना मैंने आपको, आई होप आई हैव नॉट बोर्ड यू, बोर हो गए तो प्लीज यार सॉरी यार, मतलब बता देना सर, नहीं क्या बोर कर दिया सर आपने, क्यों आ गए आप सुबह सुबह, ठीक है। चलो आई एम हैप्पी एवरीवन इज सेइंग नो नो, आई एम वेरी हैप्पी। सो देयर इज अ स्मॉल फीडबैक फॉर्म जो चैट बॉक्स में डाला है, विच इफ यू वांट टू फिल, कोई कंपलसरी नहीं, आपको अच्छा लगा तो हमें फीडबैक दीजिए, आई विल बी वेरी हैप्पी। एंड इफ यू यू नो बट दिस फीडबैक फॉर्म हैज टू गो टू द प्रिंसिपल सर, ये हमें बताना है कि आपको इस सेशन अच्छा लगा नहीं लगा, हम पढ़ा सकते हैं नहीं सकते हैं, ठीक है। थैंक यू सो मच अंजलि, मेगा थैंक यू सो मच फॉर अप्रिशिएटिंग द सेशन, एंड करो यार गर्ल्स गो एंड आउट, बॉयज गो एंड गो गेट योर जॉब, गो गेट योर जॉब, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ऑल राइट, सो आई थैंक एवरी वन, दीप्ति मैम, रूपाली मैम, प्रियंका मैम, आई थैंक एवरी वन फ्रॉम तृप्ति मैम, शिल्पा मैम, फॉर योर वंडरफुल, फॉर ऑफ कोर्स मैनेजिंग दिस सेशन एंड अलाउिंग मी टू स्पीक टू द स्टूडेंट्स, वी आर एब्सोल्युटली ग्लैड एंड आई होप दैट वी विल डू जस्टिस एंड मेक श्योर दैट आर बॉयज एंड गर्ल्स कम आउट एंड गेट देयर जॉब। मैम ओवर टू यू, we are done with the session. Students, just a small thing, aapko koi questions hai, sorry maine pucha nahi. Rupali ma'am and Priyanka ma'am are there, they are senior managers in the company and ye dono bahut zyada experience hai inka, theek hai. To aapko koi questions puchne hain, Gunjan, Megha, Anjali, theek hai, please puchiye and I will be very happy to answer to your questions. You have 1 minute, aapke paas 1 minute hai, aap puch sakte ho. Or we can just finish the session. Shilpa ma'am, are you there in the session? Tripti ma'am, Shilpa ma'am, Dipti ma'am, students, if you have any questions, please ask. Rupali ma'am, Priyanka ma'am, please answer the questions. Yes, sir. चैट बॉक्स में क्वेश्चन है मैम, रूपाली मैम, हाँ सर, SBI PO की जो वैकेंसीज है उसकी प्रिपरेशन हम लोग प्रोवाइड करते हैं, ओनली SBI की नहीं, ऑल बैंकिंग रिगार्डिंग जितनी वैकेंसीज है उसकी प्रिपरेशन हम लोग प्रोवाइड करते हैं, हम लोग ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं, 6 मंथ हमारी ट्रेनिंग रहती है, जो बैंक, SSC, रेलवे, सेंट्रल गवर्नमेंट, इंश्योरेंस, ये ऑल एग्जाम्स के लिए हमारे यहाँ पे ट्रेनिंग होती है, जो ऑनलाइन बेसिस पे होती है, हम लोग ऑनलाइन लाइव लेक्चर्स, रिकॉर्डेड लेक्चर्स, PDF नोट्स, मॉक टेस्ट सीरीज एंड जो भी वैकेंसीज आएंगी उनका अपडेट आपको देते हैं। ग्रेजुएशन अपीयर्ड एंड कंप्लीट स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं,
बैंकिंग सेक्टर्स के लिए ग्रेजुएशन अपीयर्ड एंड कंप्लीट स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, एंड सेंट्रल गवर्नमेंट्स एंड रेलवे के लिए हैं, आप 10, 12 एंड ग्रेजुएट बेसिस पे अप्लाई कर सकते हैं। आपको जो नोटिफिकेशन चाहिए वो आपको मैंने एक दो तीन नंबर भेजे हैं, वो हमारे काउंसलर टीम है, उनको आप कॉल कर लीजिए, वो आपको पूरी इंफॉर्मेशन शेयर कर देंगे। इनकम टैक्स के जॉब के लिए अगर अप्लाई करना है तो आपको पहले 4 सब्जेक्ट के ऊपर प्रिपरेशन करना होगा, इंग्लिश, क्वांट, लॉजिकल रीजनिंग एंड जनरल अवेयरनेस, जनरल स्टडी। ये 4 सब्जेक्ट के ऊपर आप प्रिपरेशन करो, अक्टूबर नवंबर में इसकी वैकेंसी ओपन होने वाली है, CHSL एंड CGL की, फूड कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट की भी ओपन होने वाली है, तो अभी पहले प्रिपरेशन स्टार्ट करो और इसके बाद अप्लाई करो। एज लिमिट है 19 to 28 ओपन कैटेगरी, एंड ओबीसी के लिए 3 इयर्स रिलैक्सेशन है, SC ST वालों के लिए 5 इयर्स रिलैक्सेशन है बैंकिंग सेक्टर के लिए। ऑल स्ट्रीम के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, उसमें कोई मैंडेटरी नहीं है कि सिर्फ कॉमर्स नहीं तो आर्ट्स नहीं तो साइंस के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, ऑल स्ट्रीम के स्टूडेंट सब एग्जाम्स को अप्लाई कर सकते हैं, जितने वैकेंसीज के रिगार्डिंग सर ने आपको इन्फॉर्मेशन दी है, बैंक, SSC, रेलवे, इंश्योरेंस, ये सब एग्जाम्स को अप्लाई कर सकते हो। लेकिन कोई भी एग्जाम्स को अप्लाई करने के लिए पहले प्रिपरेशन करना जरूरी, क्योंकि यहाँ पे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स है, यहाँ पे आपको एक कॉम्पिटिशन रहता है, एक टाइम लिमिटेशन रहता है, नेगेटिव मार्क्स होते हैं, तो आपको एक्यूरेसी एंड एवरेज मेंटेन करके ये एग्जाम्स क्रैक करनी होती है। तो पहले इंग्लिश, क्वांट, लॉजिकल रीजनिंग एंड जनरल अवेयरनेस, ये 4 सब्जेक्ट के ऊपर आप प्रिपरेशन एंड प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो, उसके बाद ही आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी रिसेंटली जो SBI अप्रेंटिस की वैकेंसी आई है उसके लिए अप्लाई करो, 26 जुलाई लास्ट डेट है इसकी, SBI.co.in इसकी वेबसाइट लिंक है। स्टूडेंट्स आपको और कुछ क्वेरीज रहेगी तो आप पूछ सकते हैं। यस, आप अप्लाई कर सकते हैं। यस, इसके लिए आप किरण पब्लिकेशन का RS अग्रवाल बुक रेफर कर सकते हो, लेकिन बुक्स में से आपको शॉर्ट ट्रिक्स मेथड नहीं मिलेंगे, वो ट्रिकी मेथड आपको एक एकेडमी, एक इंस्टीट्यूट गाइड कर सकती है, क्योंकि आपको यहाँ पे ट्रिकी मेथड से ही जाना होगा, तभी आप 60 मिनट्स में 100 मार्क्स का पेपर एक्यूरेसी मेंटेन करके सॉल्व कर सकते हो। 60 मिनट्स में 100 मार्क्स का पेपर सॉल्व करना है मतलब 30 सेकंड्स में एक क्वेश्चन सॉल्व करना है, और 30 सेकंड्स में अगर हमें क्वांट और लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो हमारा उतना शॉर्ट ट्रिक्स मेथड आना जरूरी है, उतनी स्पीड आनी जरूरी है। आरती बेटा अनम्यूट करो।
Ma'am, there is a question from Aarti, roll number 69. Yes, yes, ma'am. Aarti, unmute yourself, please. Unmute नहीं कर रही है. डिफेंस जो है वो पूरी तरह से अलग है एंड बैंकिंग सेक्टर है वो पूरी तरह से अलग है. डिफेंस में अलग दो अलग वैकेंसी आती है, एक होती है एनडीए नेशनल डिफेंस आर्मी और एक होती है सीडीएस कंबाइंड डिफेंस आर्मी. जो एनडीए होता है वो 12 बेस पे होता है और जो सीडीएस होता है वो ग्रेजुएट लेवल पे होता है. तो ग्रेजुएशन आफ्टर वो एग्जाम्स आप अप्लाई कर सकते हो जिसमें 3 सब्जेक्ट होते हैं, एक होता है मैथ्स, एक होता है इंग्लिश और एक होता है जनरल स्टडी जिसमें हिस्ट्री इकोनॉमिक ज्योग्राफी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ये सब्जेक्ट एलिजिबल होते हैं. नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपके कॉलेज के स्टडी के ऊपर क्योंकि जो हम लोग पढ़ाने वाले हैं सिलेबस वो इसी के रिगार्डिंग है. जैसे इंग्लिश, इंग्लिश में नॉर्मली क्या आएगा, ग्रामेटिकल क्वेश्चन आएंगे, नाउन वर्ब एडवर्ब एडजेक्टिव प्रोनाउन ये सिलेबस होता है. मैथ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मतलब क्या, मैथ्स, मैथ्स में क्या होता है, प्रॉफिट एंड लॉस एवरेज परसेंटेज सिंपलीफिकेशन ये सब आएगा. लॉजिकल रीजनिंग में लॉजिकल क्वेश्चन होते हैं जिसमें कोडिंग डिकोडिंग ब्लड रिलेशन पजल जैसे क्वेश्चन होते हैं. एंड जनरल अवेयरनेस मतलब जीके जनरल नॉलेज 6 मंथ के करंट अफेयर्स आएंगे. और आपको पूरा टाइम थोड़ी देना है, 2 घंटे आप प्रिपेयर हो जाओ, 2 घंटे आप टाइम निकालो. तो 2 घंटे अगर डेली के दे रहे हो तो आपका प्रिपरेशन और प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो सकती है. 6 महीने आप ये चीज के ऊपर फोकस करो, ये स्टडी के ऊपर फोकस करो तो आपका रिजल्ट पॉजिटिव आएगा. पहले अप्लाई मत करो, पहले बिना नॉलेज के अप्लाई करोगे तो रिजल्ट पॉजिटिव नहीं आएगा. जब प्रिपेयर हो जाओगे, प्रैक्टिस करोगे, स्पीड मेंटेन करोगे, एक्यूरेसी मेंटेन करोगे तभी रिजल्ट पॉजिटिव आएगा. वैकेंसी तो पूरे साल भर में आती रहती है. टोटल 15 वैकेंसीज तो बैंकिंग रिगार्डिंग है. सेंट्रल गवर्नमेंट की 4 वैकेंसीज है, रेलवे की है, उसके अलावा इंश्योरेंस की 10 वैकेंसीज है. तो ये सब वैकेंसीज आती है लेकिन इसको अप्लाई करने के लिए पहले प्रिपरेशन स्टार्ट करो. ये मत सोचो कि ग्रेजुएशन होने के बाद प्रिपेयर होंगे, नहीं, पहले एडवांस प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो ग्रेजुएशन के बाद एग्जाम्स को अप्लाई कर पाओगे ना, राइट. पहले प्रिपेयर हो जाओ उसके बाद अप्लाई करो. ये थिंकिंग गलत है कि हमारा ग्रेजुएशन के बाद ही अगर हमें एग्जाम देनी है तो अभी से प्रिपेयर क्यों हो, क्योंकि यहाँ पे कॉम्पिटिशन है, दिन ब दिन कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है, ऑल ओवर इंडिया से बच्चे अप्लाई कर रहे हैं. तो उस हिसाब से आपके एफर्ट्स वहां पे दिखने चाहिए, आपका स्पीड, आपकी एक्यूरेसी मेंटेन होनी चाहिए तभी आप एग्जाम अप्लाई कर सकते हो. सेम बुक जो मैंने बताई है, किरण पब्लिकेशन की आरएस अग्रवाल बुक, इंग्लिश क्वांट लॉजिकल रीजनिंग तीनों सब्जेक्ट के लिए आरएस अग्रवाल की बुक बेस्ट है, किरण पब्लिकेशन की. SBI अप्रेंटिस का एग्जाम सितंबर में होने वाला है, लास्ट डेट 26 जुलाई है. आपके पास अभी 4 दिन बाकी है फॉर्म भरने के लिए, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया है पहले प्रिपरेशन स्टार्ट करो तभी अप्लाई करो, क्योंकि अभी वैकेंसीज आना बाकी है. अभी IBPS क्लर्क की वैकेंसी आउट हुई है लेकिन फाइनेंस मिनिस्टर ने थोड़ी साइड स्टॉप कर दी, अभी पोस्टपोन कर दी है, तो वो एग्जाम्स को आप अप्लाई कर सकते हो. उसके अलावा SBI की वैकेंसी आना बाकी है, NICL की आना बाकी है, RBI की क्लरिकल की पोस्ट बाकी है, RRB की बाकी है, तो वो एग्जाम्स को अप्लाई करने के लिए पहले प्रिपेयर हो जाओ उसके बाद अप्लाई करो. इनकम टैक्स के लिए भी आपको RS अग्रवाल की बुक ही बेटर है, क्योंकि क्या है मालूम है क्या, 70% सिलेबस जो है वो सेम है और जो 30% अलग है वो जनरल स्टडी है. जनरल स्टडी में हिस्ट्री इकोनॉमिक ज्योग्राफी पॉलिटी एंड साइंस ये सब्जेक्ट इंक्लूड होते हैं. तो ये जनरल स्टडी आपको एक अलग बुक से पढ़ना होगा जिसमें लूसेंट का जीके का बुक आता है, लूसेंट जीके बुक, वो आपको लेना पड़ेगा. अमेजोन के ऊपर 160 रुपीज का ये बुक आता है, वो आप खरीद लेना. तो इनकम टैक्स, सेल टैक्स, कस्टम ऑफिसर, फूड कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट ये सब एग्जाम्स को आप अप्लाई कर सकते हो.
यस, हम ऑल एग्जाम्स की प्रिपरेशन करवाते हैं, बैंक, एसएससी, रेलवे, इंश्योरेंस, डिफेंस, यूपीएससी, ऑल एग्जाम्स के लिए हम प्रिपरेशन करवाते हैं। जितने भी स्टूडेंट अगर इंटरेस्टेड है, वो आपकी जो मैम है उनके पास आपका नाम नंबर दे दीजिए, तो मैम हमारे पास वो कॉन्टेक्ट नंबर देके फिर आपको हमारे काउंसलर कॉल करके पूरी काउंसलिंग कर देगी, जो आपके डाउट्स है, क्वेरीज है, वो क्लियर कर देगी। हमारे इंस्टीट्यूट का नाम है एसएसबी इंस्टीट्यूट, ये मुंबई में है। हम लोग ऑनलाइन बेसिस पे एग्जाम्स का प्रिपरेशन करवाते हैं, जिसमें ऑनलाइन लाइव लेक्चर्स, रिकॉर्डेड लेक्चर्स, पीडीएफ नोट्स, मॉक टेस्ट सीरीज, ये ओवरऑल हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं। हेलो तृप्ति मैम, स्टूडेंट्स के क्वेश्चन आंसर्स हो गए शायद से, तो हम लोग ये मीटिंग हेलो रूपाली मैम, यस यस मैम, स्टूडेंट्स के क्वेश्चन आंसर खत्म हो गए शायद से, तो हम लोग ये मीटिंग खत्म कर सकते हैं क्या? Everyone, I need to tell you, you need to fill the feedback form. Good afternoon, everyone. It gives me an immense pleasure to deliver the vote of thanks for this session. First of all, I would like to thank our principal sir for his valuable guidance and mentorship for making this event successful. I would like to thank our resource person of the day for delivering the enriched and resourceful talk and inspired our students. I would like to thank Ms. Rupali for giving such a useful knowledge to our students. Last but not the least, I would like to thank all the participants for making a part of this wonderful session. Thank you all. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you. Deepthi? Yes, ma'am. Deepthi? Yes, ma'am. Anji, ma'am, boliye. आपके पास कितना अच्छा feedback? कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? आपके पास आ रहे हैं? Yes, ma'am. हाँ. You are receiving it? नहीं, ये तो पहले भी आ चुका है, वही वाला है ना? हेलो, दीप्ति, फीडबैक फॉर्म के लिए अभी आप 5 मिनट का विंडो दे दो। हाँ कोई नहीं मैम, कर लीजिए। ठीक है, 5 मिनट बाद फिर हम होगा। राइट राइट।
प्लीज मैम कैन वी क्लोज क्लोज द मीटिंग शिल्पा मैम शिल्पा मैम 50